فأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون اللہ یحکم بینکم یوم القیامت فیما کنتم فیہ تختلفون الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض ان ذلک فی کتاب ان ذلک علی اللہ یسیر ویعبدون من دون اللہ ما لم ینزل به سلطان وما لیس لہم به علم وما للظالمین من نصیر وإذا تتلى علیہم آیاتنا بینات تعرف فی وجوہ الذین کفروا المنکر يكادون يستون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه زوف الطالب والمطلوب ما قدر اللہ حق کا قدر ہی ان اللہ لقوی و عزیز اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے آیت نمبر 67 تک آخری درس میں ہم نے پڑھا تھا آیت نمبر 68 سے آیت نمبر 74 تک آپ بھائیوں کے سامنے یہ پڑھا ہے ہم پڑھ رہے تھے اللہ رب العزت نے فرمایا لکل امت جعلنا منسکن ہم ناسکوہو فلا ینازعنک فی الامر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کی دعوت لوگوں کے سامنے رکھی لوگ اس وقت مذہبی اعتبار سے کئی مذاہب میں منقسم تھے کوئی بت پرست تھا کوئی ستارہ پرست تھا کوئی یہودی تھا تو کوئی مجوسی تھا تو کوئی عیسائی تھا اسی طریقے سے ان کے عبادات کے معاملات کیونکہ ہر نبی جو آیا وہ اپنی امت کے لیے نماز زکوٰۃ روزہ اس کے احکامات تو لے کر آیا مگر بعض باتوں میں اس کا طریقہ تھوڑا مختلف تھا وہ اللہ رب العزت کی طرف سے ان کے اوپر لازم کیا گیا تھا یعنی کہ نماز پڑھیں گے لیکن نماز پڑھنے کا طریقہ مختلف ہوگا قربانی کریں گے قربانی کا طریقہ مختلف ہوگا حتیٰ کہ جانور مختلف ہوں گے روزہ رکھیں گے روزے کے سحر کا وقت کچھ اور ہوگا افطار کا وقت کچھ اور ہوگا اسی طریقے سے ان کے جو معیشتی معاملات تھے انہوں نے ہر نبی اپنی طرف سے یہ بات لے کر آیا کہ حلال کس طریقے سے کمانا اور اختیار کرنا ہے اور حرام سے کس طریقے سے اجتناب کرنا ہے لیکن انہوں نے اپنے لیے خود ہی دین میں بدعت جاری کی اور معیشتی معاملات کو بدل لیا بعض نے اپنے لیے سود کو حلال کر لیا بعض نے اپنے لیے حرام اشیاء کو حلال کر لیا اسی طریقے سے معاشرت کی باتیں آپس کے رشتے ناطے نکاح کے معاملات طلاق کے معاملات میتوں کے معاملات اور اسی طرح دیگر اور چیزیں اسی طریقے سے حکومتی معاملات
बाद लोगों ने पार्लिमानी निज़ाम की पैरवी की, बाद लोगों ने कबायली निज़ाम की, सरदारी वाले निज़ाम की पैरवी की। इनमें से बाज़ चीज़ें ऐसी थीं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, बाज़ अहकामात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही ने अपने नबियों के ज़रिए लोगों के ऊपर लाजिम किए थे, और बाज़ अहकामात थे जो बिदई एतबार से घड़ लिए गए थे, शरीयत में उनकी कोई असल नहीं थी। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दी तो हर रंग और नस्ल का, हर मज़हब और कौमियत का, हर तौर तरीके का आदमी मौजूद था। उनमें से बाज़ ताकतवर और बाज़ कमज़ोर थे। जो ताकतवर थे उनमें से बाज़ ने ताकत हासिल की थी उन्हीं चीज़ों पर रहकर, इज्जतें अपने हिसाब से, इज्जतें जो हासिल की थी उन्हीं चीज़ों पर रहकर, वो उससे किसी भी तरह समझौता करने को तैयार नहीं थे। बदले में वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तनकीदात करते थे, ये क्या लाए हो, ये कौन सी बातें कर रहे हो, तुम ये कहना चाह रहे हो कि ये गलत है, आज देखो इतने बड़े बड़े मुल्क इन नज़रियात के ऊपर खड़े हैं, आज देखो इतने बड़े बड़े कबाइल इस तरीक़ेकार पर खड़े हैं, आज ये देखो लोगों की अक्सरियत वो इन नज़रियात की कायल है। अल्लाह ने फरमाया जैसे कि हमने आखिरी दरस में पढ़ा था, लिकुल्ल उम्मतिन जालना मन सकन हुम नासिकोहु, हमने हर एक उम्मत के लिए एक तरीका मुकरर किया था कि जिसके ऊपर वो कारबंद थे, फला युनाज़ियुन्नक फिल अम्र, तो आपके मामले में उनको आपसे इख्तलाफ नहीं करना चाहिए, पहले तो वो एक दूसरे से ही इख्तलाफ करें। वदू इला रब्बिक, बिलफर्ज अगर ऐसा हो आपने अपने रब को ही पुकारना है, क्यों कि इन्नका ला आला हुदम मुस्तकीम, आप तो सीधे रस्ते और हिदायत पर हैं। वइन जादलू का, फिर वो अगर आपसे बहस मुबाहसा करें, फकुलल्लाहु आलमु बिमा तअमलून, इनके जो चीज़ें वो बता रहे हैं आप पर जता रहे हैं, वो जिन चीज़ों को वो समझ रहे हैं ये हक बातें, तो आप उन्हें कहें अल्लाह ज़्यादा बेहतर जानता है जो कुछ तुम अमाल कर रहे हो। क्या मतलब? मतलब ये कि अगर मिसाल है तुम कहते हो कि तुम्हारा तरीका सही है तो यहूद का तरीका गलत होना चाहिए। दुनिया में दो सही नहीं होते, दो गलत नहीं होते। यहूद कहते हैं कि हमारा तरीका सही है तो उन्हें ये कहना चाहिए कि तुम्हारा गलत है, लेकिन मेरे मुकाबले में, इस्लाम के मुकाबले में, मेरे से मुराद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे मुकाबले में, इस्लाम के मुकाबले में तुम लोग एक साथ इकट्ठे हो गए, तुम्हें अब एक दूसरे के अंदर की गलाजत नज़र नहीं आ रही, तुम इस्लाम की पाकी को टारगेट कर रहे हो, क्योंकि उसकी वजह है, वजह यह है कि एहतसाब का नज़रिया खड़ा हो गया ना। सब जानते हैं कि आखिरी रसूल आ जाने के बाद सारे निज़ाम, सारी चीज़ें, सारी बातें जो पिछली उम्मतों की थी वो मिट जानी है, ख़त्म हो जानी है, अब तो सिर्फ वो चलना है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया। अल्लाह याहकुम बैनकुम यौमुल क़ियामत फ़ीमा कुंतुम फ़ीह तख्तलिफ़ून, मैं शुरू सूरत के अंदर भी बता के आता है कि ये उन सूरतों में से एक है कि जिसका बाज़ हिस्सा मक्का में और बाज़ मदीना में उतरा। हर वो आयत के जिसमें उनके बाहिमी इख्तलाफात में उनका फ़ैसला क़यामत के दिन के ऊपर रखा गया हो, ये वो आयत है जो मक्के में उतरी होती है, और वो हर आयत के जिसमें उनके फ़ैसले का हल बताया हो, यानी उनको उनके इख्तलाफ का हल बयान कर दिया गया हो, ये वो आयत हैं जो मदीने में नाजिल हुई। जब ये कहा गया अल्लाह याहकुम बैनकुम यौमुल क़ियामत फ़ीमा कुंतु फ़ीह तख्तलिफ़ून, कि जिन मामलात में तुम इख्तलाफ करो अल्लाह क़यामत के दिन तुम्हारे दरमियान फ़ैसला करेगा, तो इसमें नुक्ता है कि तुम पहले आपस में फ़ैसला करो, तुम जिसके बारे में ये कह दोगे ये बिल्कुल सही है, इस्लाम का मुकाबला उससे करवा के देखना। भाई आज तो कैफियत है, इस्लाम के मुकाबले में भांत भांत की बोलियां बोली जा रही हैं, लेकिन जब तुम आपस में फ़ैसला कर लो कि ये तुम में ये सही है, फिर उसको इस्लाम के मुकाबले में उस निज़ाम, उस तरीके, उस नज़रिए, उस अकीदे, उस इबादत के मामलों को खड़ा करना, फिर देखना कि आया इस्लाम लायक व फायक है या तुम्हारा तरीका। फरमाया अलम तालम अन्नल्लाह यालम व मा फिस समाई वल अर्ज इन ज़ालिका फी किताब इन ज़ालिका लिल्लाह यसीर, फरमाया क्या तुम नहीं जानते बेशक अल्लाह आसमानों में और ज़मीन में जो कुछ है सब
आपका जानने वाला है, इन ज़ालिका फ़ी किताब, और ये लिखा जा चुका है, इन ज़ालिका अल्लाह है यसीर, और बेशक ये अल्लाह के ऊपर बहुत आसान है, ये तो कोई मसला ही नहीं है। आप समझें, दो बातें हैं। पहली, वही हमेशा से घिसा पिटा नज़रिया कि रसूल और एक नजूमे के दरमियान फ़र्क ना करना, यानी कि अगर रसूल पेशन गोई करे तो आपने उसका मुकाबला एक नजूमी की पेशन गोई से करवाना है, कि आप ये समझते हैं कि जिस तरह एक नजूमी को इल्म गैब होता है उस तरीके से ये एक नजूमी है, यह रसूल नहीं है। समझें ज़रा, मैंने सूरह नजम के अंदर बताया था कि दुनिया में कोई शख्स भी इल्म गैब नहीं रखता, नजूमी हो, जादूगर हो, कुछ भी हो, इल्म गैब किसी को नहीं हो सकता, हो ही नहीं सकता, ना तो दलाइल की बुनियाद पे हो सकता है, ना साइंस की बुनियाद पे हो सकता है, किसी को हो ही नहीं सकता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, अलम तआलम अन्नल्लाहा यालम मा फिस समाई, क्या ये नहीं जानते कि आसमान में जो कुछ उसका जानने वाला अल्लाह है। अब आप समझें ज़रा इस बात को, हम एक ऐसे दौर के अंदर खड़े हैं कि जिस दौर में ये अबहास हो रही हैं कि आया ज़िंदगी इस ज़मीन के अलावा भी खला में कहीं और है, ये अबहास हो रही है, ये बातें हो रही हैं, इस पर तहकीकात हो रही हैं, इसके लिए सफ़र हो रहे हैं, इसके लिए खोज हो रही है, हर नए दिन एक नई जो है वो थ्योरी आती है, और उसमें इस तरफ एक साइंटिस्ट तवज्जो दिला रहा होता है कि कायनात के अंदर मज़ीद भी कोई ऐसी जगहें मौजूद हैं जहाँ ज़िंदगी पाई जा सकती है। अब अगर ऐसा है, और जबकि अगर हम ये बात करें कि ये तो आज की बात है, और आज की बात से अगर पहले जाएं, यानी कि माजी में जाएं, तो माजी में भी हर मज़हब का मानने वाला कम अज़ कम फ़रिश्तों का अकीदा तो रखता था ना, और फरिश्ते तो इस ज़मीन से बाहर की मखलूक है भाई। ज़मीन के मखलूकात में इंसान और जिन्नात की बहस तो, जो मुकल्लफ़ मखलूकात हैं उसमें इंसान और जिन्नात की बहस तो हो सकती है, लेकिन फरिश्ते तो इस ज़मीन की मखलूक ही नहीं है ना, तो बाहर की मखलूक है। कम अज़ कम जो बात है वो ये है कि पिछले ज़माने में ही सही लोग फरिश्तों की ज़िंदगी के तो ये तो कायल थे ना कि हाँ फरिश्ते और ज़मीन के अलावा की मखलूक हैं, और जब वह ज़मीन के अलावा की मखलूक हैं तो उनके जो मामलात हैं, मसलन उनकी हयात और उनकी मौत, उनकी हयात और उनकी मौत, उनकी पैदाइश और उनका खात्मा, उनका रिस्क, फरिश्तों का खाना पीना, आप समझे ज़रा इस बात भाई, उनका खाना पीना इस तरह नहीं है कि जिस तरह का खाना पीना इंसानों का है। जैसे कि सहाबा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया इस हवाले से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब के अंदर फरमाया कि अल्लाह ने उनके ऊपर जिस इबादत को भी लाजिम किया है वही उनकी एहतियाज है। मसलन अगर एक फरिश्ता रुकू की हालत में है तो यही उसकी खुराक, यही उसका आराम, यही उसका गुजराने औकात है। अगर एक सुभान अल्लाह कह रहा है तो वही कहता रहेगा, नहीं कहेगा मर जाएगा। जो अस्तगफिरुल्लाह कह रहा है वो अस्तगफिरुल्लाह ही कहता रहेगा, नहीं कहेगा मर जाएगा। जो सजदे में है सजदे से सर उठाएगा मर जाएगा। जो अल्लाह के अर्श के पायों को थामे खड़ा है वो थामे खड़ा रहेगा, छोड़ेगा तो मर जाएगा। ये तो वो हैं जो मेराज की रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखे, अल्लाह ने जो फरिश्ते आपको दिखाए आपने उनके बारे में बताया। जो फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही नहीं दिखाए गए खरबों, ये तो वो हैं जो उंगली की गिनतियों पे जिनके शनाख्त हो जाती है, लेकिन खरबों फरिश्ते कि जिन्हें अल्लाह जानता है कोई और जानता, फरिश्ते नहीं जानते, जिब्राइल नहीं जानते, फरिश्तों के सरदार हैं जिब्राइल नहीं जानते, इज़राइल, मिकाइल, इसराफील, फरिश्ते नहीं जानते फरिश्तों को, अल्लाह जानता। अब मेरी बात समझ रहे हैं या नहीं? फिर जदीद दौर की जो मैं बात कर रहा था, अब अगर मिसाल के तौर पे इन फरिश्तों के अलावा जो अल्लाह हर जगह, जैसे मिसाल के तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल आलमीन, यानी अल्लाह जहाँ बात कर रहा है तो आलम की बात नहीं कर रहा, आलमीन की बात कर रहा है,
यानी एक कायनात की बात नहीं कर रहा, कायनातों की बात कर रहा। एक कायनात में जिंदगी की बहस शुरू हो चुकी है कि यहाँ इसी कायनात के अंदर इंसानों के अलावा भी कोई और मखलूकात यहीं जिंदा हैं, उनकी मौजूदगी हो सकती है, मुमकिन है। तो वो तो कायनात का, कायनातों का रब है। तो जब वो कायनातों का रब है तो सोचने की बात है कि हम तो ये बात कर रहे थे कि ये यहाँ पे यानी कि गैर अल्लाह की इबादत करने वाले गैर अल्लाह के लिए इल्म गैब का कीदा रख रहे हैं, ये सोचकर कि जब उनका पुकारने वाला, सवाल करने वाला, हाजत तलब करने वाला, उनको दुनिया के किसी भी कोने से पुकारने वाला उनको जब पुकारे, तो अगर उन्हें इल्म गैब नहीं होगा तो वह कैसे जानेंगे कि फला मकाम से मेरे फला बंदे या मेरे फलाने आबेद या मेरे फलाने पुकारने वाले या मुझसे फलाने हाजत तलब करने वाले ने मुझे पुकारा है। तो वह इल्म गैब का अकीदा मखलूक के लिए गढ़ा गया और इस अकीदे ने तरक्की की। अब हुआ क्या कि एक नजूमी और एक रसूल के दरमियान का फ़र्क ही भुला दिया गया। जो पेशनगोई करके दीन की हक्कानियत को साबित कर रहा है उसको भी गिन दिया गया एक नजूमी के साथ। मैंने बताया था सूरह नजम में, व नजम इज़ा हवा मा ज़ल्ला साहिबुकुम व मा गवा, कसम है उन सितारों की कि जिनके ज़रिए से नजूमी इल्म गैब का दावा करते हैं, कसम है उन सितारों की जबकि वो भी गुरूब हो जाते हैं। वो भी भाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आपके ऊपर आने वाली वही जो आपने बयान की है, दिन की रोशनी में भी बयान की है, रात के अंधेरों में भी बयान की है। एक नजूमी की तरह आपने ये नहीं कहा कल बताऊंगा। आप पर जो वही उतरी है वो तो दिन की रोशनी में भी उतरी है, रात के अंधेरों में भी उतरी है। नजूमी तो ऐसा नहीं कर सकता। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वाहयू यूहा, मेरा नबी अपनी तरफ से कुछ नहीं कहता, ये वही कहता है जब इसकी तरफ बदरिया वही नाजिल करते हैं। वो इल्म गैब नहीं है, वो वही है। बिल्कुल उसी तरीके से आप समझें कि जब उन्हें नहीं, जब उन्हें इल्म गैब नहीं फिर किसको क्यों होगा भाई। उनको होने की चलो वजह समझ में आ सकती है। एक मिनट के लिए हम अल्लाह हमें माफ़ करें, हम गुमान करते हैं कि आपको इल्म गैब इसलिए होना चाहिए था कि आप लोगों को अल्लाह के अहकामात, अल्लाह के इशारात, अल्लाह के रुमूज बयान करेंगे, लेकिन आपको नहीं है। कुल्ला कुल्लकुम इन्दे खज़ाइनुल्लाह वला आलमुल ग़ैब वला कुल्लकुम इन्ने मलक इनत्तबिल्ला मा यूहा इलैया। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमाइए मैं तुमसे ये नहीं कहता मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं और ना ये कि मैं गैब का इल्म रखता हूँ, ना मैं तुमसे ये कहता हूँ मैं कोई फरिश्ता हूँ। मैं तो उस वही की पैरवी करता हूँ जो अल्लाह की तरफ से मुझ पर नाजिल होती है। इल्म गैब का इनकार कर दिया, वही का इकरार किया, नजूमी नहीं है, आप पर वही उतरती है, आप अल्लाह के रसूल हैं। फरमाया अलम तालम अन्नल्लाह यालम मा फिस समाई वल अर्ज, तो क्या ये नहीं जानते कि आसमानों और ज़मीन में जो कुछ भी है उसे सिर्फ अल्लाह जानता है। ज़ालिका फी किताब, ज़ालिका फी किताब, ये तो लिख दिया गया है, ये तो लिख दिया गया है। कहाँ? बल हुआ कुरान मजीद फ़िलो हम महफूज। भाई मेरे प्यारे, सुन तिर्मिज़ी के अंदर हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले कलम को पैदा किया, अल्लाह ताला ने सबसे पहले कलम को पैदा किया और उसे कहा लिखो। उसने कहा क्या लिखूं? कहा कि इब्तिदा से लेके इंतहा तक लिखो, कायनात की इब्तिदा से लेके इंतहा तक लिखो। कलम ने लिख दिया, दफ्तर सूख गए, अल्लाह ने कलम को तल्फ कर दिया। ज़ालिका फी किताब, ये तो लिख दिया गया, समझे बात को नहीं। अब उस तक रसाई किसकी है? उस तक रसाई किसकी है? ला यमस्सुहु इल्लल मुताहरून। उस तक रसाई किसकी है? अल्लाह कहता है उसे नहीं छू सकते मगर पाक फरिश्ते। और वो भी कौन? जिब्राइल। जिब्राइल के साथ वो जो वही पर मामूर हैं, जिब्राइल के साथ वो जो वही पर मामूर हैं। एक वक्त में दुनिया में 500-500 नबी गुजरे। कितने नबी गुजरे?
हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह यक्तुलून नबीयीन बगैर हक, सूरह बकरा में जहाँ आयत आती है उसकी तफसीर में आप ये लेकर आए। एक वक्त में दुनिया में 500-700 नबी गुजरे, जिब्राइल वही लेकर आते, इन सारे फरिश्तों के जरिए उनके पास ट्रांसफ़र कर देते। ला यमस्सुहु इल्लल मुताहरून, लेकिन क्या जिब्राइल उसको खुद पढ़ते थे? नहीं, जिब्राइल भी उसको खुद नहीं पढ़ सकते, जिब्राइल भी उसको नहीं छू सकते, समझो ज़रा बात। तो किसको इल्म गैब है? किसी को भी नहीं। कौन जानता है? कोई भी नहीं। कौन जान सकता है? कोई भी नहीं। और क्यों जानेगा? वजह ही नहीं, वजह ही नहीं है। मैंने सूरह नाम के आयत नंबर 50 के अंदर बताया था, वजह ही नहीं बन सकती। सुने जरा बात, अलम तआलम अन्नल्लाह यालमु मा फिस समा वल अर्ज इन ज़ालिका फी किताब इन ज़ालिका लिल्लाह यसीर। क्या ये नहीं जानते? आसमान और ज़मीन में जो कुछ है वो अल्लाह के इल्म में है, जो कि लिख दिया गया है, और अल्लाह के लिए तो ये बहुत आसान है। अब समझे जरा इस बात को कि जो लिख दिया गया वो, उनमें सबसे पहली चीज़ है तकदीर। उनमें सबसे पहली चीज़ क्या है? सबसे पहले बहस इससे कि ये तकदीर है, जो लिख दिया गया वो तकदीर है। वो दो किस्मों में तकसीम है, कायनात की, एक इंसान की। मैंने तीसरे पारे में बताया था, एक कायनात की और एक इंसान की। अब जो इंसान की है उसके लिए सूरह नाम ही में दूसरी जगह पे अल्लाह ने फरमाया पांच चीज़ों का इल्म अल्लाह के सिवा किसी को भी नहीं है। तो उनमें एक बताया कि कोई नहीं जानता कि कल उसके साथ क्या होगा, कोई नहीं जानता कल क्या कमाएगा, कोई नहीं जानता कहाँ मरेगा। ये तीनों चीज़ों का ताल्लुक तकदीर से, वही जो लिख दी गई। अब क्या आप उसके बारे में जानते हैं? नहीं, आप उसके बारे में नहीं जानते। न जो भी जानता है, नहीं वो भी जानता, मर जाता है ना, जिसको पता हो मर नहीं सकता, जिसको पता हो मर नहीं सकता, मुकाबला करेगा ना भाई। अल्लाह तो कादिर है, ला यमूत, मर तो वो नहीं सकता, मौत तो अल्लाह को नहीं है। लेकिन मैंने जो ये जुमला कहा कि मर नहीं सकता का मतलब क्या है? मुकाबला करेगा। मौत कौन कबूल करता है? एक मोमिन के अलावा कोई मौत को कबूल करता है? मोमिन के अलावा तो मौत को कबूल करने वाली मखलूक ही नहीं है दुनिया में। तो वो मुकाबला करता अगर उसे इल्म गैब होता तो। लेकिन समझे ज़रा बात को, इन ज़ालिका फ़ी किताब, ये एक ऐसी जगह लिख दिया गया है कि जिस तक कोई पहुंच सकता, जिसको कोई जान सकता नहीं, यहाँ आके मजबूर हैं वो अल्लाह के आगे। और अल्लाह ने कह दिया वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। फिर उसके बाद भी देखें कि जिसको जो इल्म भी मिलेगा, जो कुछ भी मिलेगा, वो मिलेगा वो जो अल्लाह चाहेगा, मिलेगा भी वो जो अल्लाह चाहेगा। सवाल है, कोशिश कर लो, खोज लो, तहकीक कर लो, कुछ भी कर लो, पता नहीं लग सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। फरमाया वयाबुदून मिन दूनिल्लाह मा लम युनज़िल बिही सुल्तान। ये अल्लाह को छोड़कर ऐसों को पुकारते हैं जिनके लिए अल्लाह ने कोई दलील नहीं उतारी। समझे जरा इस बात को, देखें मिसाल के तौर पे 360 बुत जो काबतुल्ला में रखे हुए थे, तवज्जो सुने मेरी बात, बहुत छोड़ें जो है उसको भी छोड़ें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में, भले उसे भी छोड़ें, छोड़ें चलो, नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में जब पांच अल्लाह के नेक वली गुजरे, भाई तवज्जो सुने, पांच अल्लाह के, इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है सही बुखारी के अंदर, तो उनके इंतकाल के बाद शैतान ने लोगों को उनके वास्ते वसीलों पर उन मामला उनको ज़रिए सिफारिश के अकीदे की तरफ ले आए थे। अच्छा, अब अल्लाह ने कुरान पाक में नाम लेके कहा उनका, वो जो कौम नूह के सरदारों ने कहा ना नूह अलैहिस्सलाम के मुकाबला, वला तज़रन्न आलिहातकुम, जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो नूह के कहने पे उन्हें छोड़ मत देना। भाई नूह किसको बोल रहे थे? अल्लाह को पुकारो। नूह कह रहे थे अल्लाह को पुकारो, और सरदारों की सरदारी टिकी हुई उनकी, उनके उर्स करवाने पर थी। सरदारों की सरदारियाँ जो टिकी हुई थी वो थी इसी बात के ऊपर, उन के वो जो मामला थे वो करवाने, उनकी जो रसूमात थी वो करवाने पर। आज उसको उर्स नाम दे दिया था, उस ज़माने में कौन नाम होगा उसका, आप समझें। मैं तो आज के ज़माने में समझाने के लिए एक लफ्ज़ बयान किया मैंने आपको, वरना अरबी में तो उर्स शादी को बोलते हैं। सुने ज़रा बात को, अब गौरतलब लुकता है, उन्होंने कहा वला तज़रन्ना आले हातकुम वला वद्दन वला सवान वला यगूसा वला यऊका वला नसर, पांचों का नाम लेकर जो ना वो कुरान, सोचने की बात है, अल्लाह को क्या जरूरत वो उनके जो नाम ले रहे हैं,
अल्लाह ने उसको कुरान की आयत बना के उतार दिया, सिर्फ इतना भी कहते हैं वला तज़रन्ना अला हातकुम, बात तो खत्म हो गई। कि नूह के कह देने पे अपने इंजन को तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो, सकीदों को अपने हाथ छोड़ देना, बात तो यह मुकम्मल हो गई है। लेकिन मुझे आगे उन्होंने जुमला बोला, अल्लाह ने कुरान की आयत बना के उतार दिया, क्यों? बात समझ में आ जाए, नाम लिए गए वला वद्दन वला सवान वला यगूसा वला यऊका वला नसर, पांचों के नाम लिए। ये वो थे जाहिरन। बस देखो ये तो बात अपनी जगह है ना कि हमेशा इनको पानी के लिए बोले, नहीं मैंने ये नहीं कहा, बैठ जाएं, जाओ पानी पी के। सुने जरा तवज्जो, सुने बात को, कि ये जो पांच थे इनका नाम लेकर कहा गया, क्यों ऐसा क्यों है? क्योंकि जाहिरन अगर अल्लाह के सिवा किसी को, आऊज़ु बिल्लाह पढ़े फरज भाई, कि अगर जो है यानी कि नाम लेकर दुनिया में किसी की इबादत हुई तो ये पहले पांच थे, वरना असल में तो इबादत हमेशा शैतान की हुई है ना, असल में तो इबादत हमेशा शैतान की हुई है, शैतान ने अपनी इबादत करवाई लोगों से, शैतान ने इस घटिया अकीदों के ऊपर लोगों को लगाया। वरना आप सोचो, एक आदमी साइंटिस्ट है, एक आदमी डॉक्टर है, गाय का पेशाब पी रहा, एक आदमी मौजूदा जमाने में कहाँ इल्म कहाँ पहुंच चुका, मतलब मॉडर्निज्म किधर पहुंच गया, तहकीक कहाँ पहुंच गई है, उसके बाद भी घोड़े के आगे झुक रहा, आप समझे जरा बात। लेकिन यथखब बताओ शैतान मिन अल मस, शैतान झूके खपती कर देता आदमी, सारी तालीम दरी की दरी रह जाती है। अकीदे की अहमियत अपनी जगह है, कोई कितना भी पढ़ ले, कुरान को नहीं पढ़ा उसने सब बेकार है। नाम लेके अल्लाह ने पांच का, क्यों उन्होंने कहा था ना, अल्लाह ने उनकी बात माना तो पांच। अब अल्लाह ने यहां क्या कहा है, वो या बुदून मिन दून अल्लाह मा लम युनज़िल बही सुल्तान, आदम आए, शीस आए, फिर नूह आए। शीस की रिवायत बनी इसराइली है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बनी इसराइल की ना तस्दीक करो ना तकजीब। अब अगर हम शीस की रिवायत को भी छोड़ते तो आदम के बाद नूह है, जो कुरान और हदीस में बताया, भाई शीस पे इख्तलाफ नहीं है, लेकिन वो एक बनी इसराइली रिवायत। अब इस सूरत में आदम के बाद नूह आए, तो क्या आदम ने अपने बाद इन पांच को अल्लाह के सिफारिशी बनाने का कहा था? नूह ने तो आकर रद्द किया ना, नूह ने तो आके इसी अकीदे का रद्द किया, आदम बोल के गए थे नहीं, तो बीच में बताया किसी ने तुम्हें? वो याबुदून मिन दून अल्लाह मा लम युनज़िल बिही सुल्तान, ये अल्लाह को छोड़कर ऐसों को पुकार रहे हैं, अल्लाह ने उनकी दलील नहीं उतारी, अल्लाह ने कहा इन्हें पुकारना, अल्लाह ने कहा इनको सिफारिशी बनाना, अल्लाह ने कहा इनको वास्ता वसीला बनाओ। हाँ वक्त अहल वसीला पढ़ेंगे, वो हम पढ़ भी चुके हैं, लेकिन मैं एक इशारा देके जाऊंगा, सुनो जरा बात को। फिर मूसा अलैहि सलाम बोल के गए तौरात के अंदर, ऐदनामा कदीम के अंदर, मेरे बाद जो आखिरी रसूल आएगा उसको अल्लाह ने चुना है किसके लिए, कि अल्लाह उसको अपना बेटा बना लेगा, उसकी माँ को अपनी बीवी बना लेगा। भाई यसू मसीह के लिए आपने अहदनामा कदीम से सारी चीज़ें पढ़ पढ़ के सुना देनी है कि आखिरी रसूल की जो बशारत दी वह यसू मसीह थे। मैं ईसाइयों की बात कर रहा हूँ, आपने अहदनामा कदीम से पढ़ पढ़ के बता दी यसू मसीह हैं ये, और उसी अहदनामा कदीम में मूसा ये बता के गए कि इसको अल्लाह का बेटा बना लेना। भैया बुदून मिन दून अल्लाह मा लम युनज़िल बिही सुल्तान, ये अल्लाह को छोड़कर ऐसों को पुकार रहे हैं। और फिर वो जहन में ख्याल आएगा किसी के, भैया बुदून का तर्जुमा पुकारने से क्यों कर रहे हैं, इसका तर्जुमा तो इबादत करना चाहिए। सुनो जरा बात को, मैं ये बात कई मरतबा बता चुका हूँ, इबादत अल्लाह नाजिल करता है, मेरी तुम्हारी घड़ी भी कोई इबादत है? क्यों कोई कह रही, ये वजह अहमद रजा खान साहब जैसे ने भी इन आयत का तर्जुमा पूजा किया, इबादत कभी नहीं किया। पता है आपको हमारे यहाँ कितनी बड़ी लोगों को यह गुमराही है कि भाई वो क्या वो गैर अल्लाह की इबादत करें। अब गैर अल्लाह की इबादत तो नाजिल अल्लाह ने की है ना, जो बिदई नजरियात घड़े गए, जब बिदई तौर तरीके घड़े गए उनको इबादत कह के इबादत की बेइज्जती करना है ना। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अद्दुआ हो वल इबादा,
सुन तिर्मिजी के अंदर हदीस है, दुआ इबादत है। और दलील में आपने क्या पढ़ा, वकाल रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीन यस्तकबिरून अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। और तुम्हारे रब ने कह दिया मेरे सिवा मुझसे दुआ करो, मुझे पुकारो, मैं तुम्हारे लिए कबूल करूँगा। जिन लोगों ने अल्लाह के सिवा दूसरों की बात की, इन्नल्लज़ीन यस्तकबिरून इबादती, जिन्होंने मेरी बात से तकबर किया, मैं उन्हें जलील उखार करके जहन्नम में दाखिल करूँगा। यार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ को इबादत बताते हुए, यानी दुआ इबादत बताते हुए यह आयत पढ़ी। अब उसमें दुआ लफ्ज़ नहीं है, उसमें इबादत लफ्ज़ है। शुरू में लफ्ज़ है उदूनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती, तो समझो वो याबुदूना मिन दूनिल्लाह। और छोड़ो ना, और आसान कर दूँ, वो जो सूरह यूनुस में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वयाबुदूना मिन दूनिल्लाह मा ला यज़ुर्रुहुम वला यन्फ़उहुम वयक़ूलूना हाउला शिफ़ाउन इंदल्ला। अल्लाह को छोड़कर ऐसों की इबादत करते हैं जो ना फ़ायदा पहुँचा सकते हैं ना नुकसान, फिर ये कहते हैं अल्लाह के पास हमारे सिफारशी हैं। तो असल में इबादत के मायने क्या है, पुकारना। वयाबुदूना मिन दूनिल्लाह मा लम युनज़्ज़िल बिही सुल्तान, अल्लाह को छोड़कर ऐसों को पुकार रहे हैं जिनके लिए अल्लाह ने दलील उतारी। अब हमें कुरान से क्या पता लगा, अबे वास्ते वसीले पे बहस थोड़ी होगी, उससे पहले पूछा जाएगा इसको अल्लाह ने वसीला बनाया उसके लिए आग पढ़। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पढ़, नाम लेके इसके लिए कहा हो, जैसे उनके लिए कहा वला तजरन आले हाथकुम वला वदन वला सवान वला यगूसा वला यऊका वला नसर, नाम लिए ना, ऐसे नाम ले कि अल्लाह ने नाम लेके कहा हो, यसु मसीह को अल्लाह के सिवा पुकारो, मरियम को पुकारो, कहो। और कहा अल्लाह ने तो यह कहा सूरह, तूने कहा था, अल्लाह ने तो यह कहा है सूरह निसा सूरह मायदा के आखिर रुकू में है कि कल कयामत के दिन अल्लाह कहेगा तूने कहा था लोगों से। देखो आखिरी दलील तो यसु मसीह थे ना इस अकीदे के ऊपर, कि अगर आती तो किससे आती, वरना इस अकीदे के ऊपर किसी भी तरह इशारतन भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके आज तक अहले मज़ाहिब में से किसी ने भी वास्ते वसीले का अकीदा बयान किया। अहले मज़ाहिब आके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ खड़े इस बुनियाद के ऊपर हुए हैं कि अगर कायनात में किसी ने हकीकी तौहीद का नजरिया दिया तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया। अहले मज़ाहिब आके खड़ी, देखो ना कितनी हैरत से अबू जहल एंड कंपनी ने कहा था, अतजल आले हातना इलाहम वाहिदा इन हाजा शय नुजाब, तूने हमारे इतने सारे इलाहों का एक इलाह बना दिया, ये तो तूने बड़ी अजीब बात की। क्या मतलब कि कायनात में पहले कभी किसी ने यह बात की ही नहीं है, ला इलाहा इल्लल्लाह का अकीदा ये बयान किसने किया। जिंदा लोगों में अगर कोई बयान कर रहा है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह, उनके अलावा किसी ने जिंदा लोगों में आज तक बयान नहीं किया। यहूदी पादरी हैरान, ईसाई रिब्बी हैरान, और वो पंडित अबू जहल एंड कंपनी वो हैरान, इबलीस इधर उधर देख रहा है कि बात तो सही है, इबलीस इधर उधर देख रहा है कि बात तो वजह वो देखो ना, पढ़ो आप सूरह आराफ क्या कहा इबलीस ने, ए मेरे रब चूंकि तूने मुझे गुमराह कर दिया, चूंकि तूने मुझे गुमराह कर दिया, फअंजिरनी इला यौमी युबअसून, अब मुझे कयामत के दिन तक की मोहलत दीजिए। इबलीस ने किसको पुकारा, इबलीस डायरेक्ट अल्लाह को पुकार रहा है। मौलवी साहब चर्च बेचते हैं क्या, नहीं समझे, हम गुनाहगार हैं अल्लाह हमारी नहीं सुनता, तो आप क्या इबलीस से भी बड़े गुनाहगार हो, इबलीस से हैं, इबलीस से बड़े गुनाहगार तो नहीं हो ना। इबलीस ने डायरेक्ट अल्लाह को पुकारा ये जानते हुए कि मुझसे बड़ा गुनाहगार तो इस वक्त कोई है ही नहीं। मा मना का अंतुदा इज अमृत, कौन सी बात तुझे रोक सकती है कि हमने सजदे का हुक्म दिया है। अरे खैर हूं मैनो, ये तकबर है, तो ये तकबर आप समझे, गौर तलब नुकता है। अब जो मिसाल के तौर पे ये कहे गुनाहगारों का वसीला यसु मसीह है, तो इबलीस, अबे वो अच्छा रहा तुमसे यार, वो आखिर तक यही कह रहे हैं कि अल्लाह या रब्बी ए मेरे रब, किसको पुकार रहा है डायरेक्ट, वो घोड़े का आगे झुक रहा,
वो यीशु मसीह आले तो फिर भी चलो उस यीशु मसीह की मूर्ति है, वो घोड़े गाय का झुक रहा, वो गाय का पेशाब पी रहा, आप अंदाजा कर। फरमाया भैया बुदुना मिंदून लाह मालम यूनजिल बही सुल्तान या अहल किताब तालो इला कलिमत सवाइम बैनना व बैनक अला शरीक बिल्लाहि शैया। मुनाजरे में ईसाई पादरियों से पहली बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कही, अहले किताब उस बात की तरफ आ जाओ जिसमें हम और तुम थे। तो उसूल तय हो रहा है ना, उसूल तय हो रहा है, उसूल जब तक तय नहीं होगा मुनाजरा नहीं होगा। अहले किताब उस बात की तरफ आ जाओ जिसमें हमारा तुम्हारा इत्तेफाक है कि हम अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करें। हैं इसमें कहाँ इत्तेफाक है, है वो करते हैं, इसी भी तो मुनाजरा करना है, इसी भी तो मुनाजरा करना है। नहीं समझा कि यीशु मसीह अल्लाह का बेटा, हम साबित करेंगे, यही तो वो मुनाजरा करना है। यीशु मसीह ही निजात आखिरी निजात दहिंदा है, इसी पे तो मुनाजरा करना है। फिर उनसे ये बात कहने का मतलब क्या है, असल में ये बात कहने का मतलब ये है कि तालीमात इल्हामी जितनी भी हों, कोई भी ये कह के नहीं या फलां को पुकार लो, फलां अल्लाह के यहाँ वज़ीर ख़जाना है, फलां औलाद देने वाला है, फलां बारिश बरसाने वाला है। इलामी किताबों में तो कहीं नहीं है बात, लोगों की घड़ी हुई, लोगों की वो जो लिखी हुई किताब है ना, फलाने अल्लामा साहब, फलाने मुफ्ती साहब, फलाने आगा किबला मोहतरम साहब, वो जो 10 मुहर्रम पे आते हैं, नहीं समझे, उनकी किताबों में तो मिलेगा, वो स्लैब लटकाने वालों की लिखी हुई किताबों में तो मिलेगा, वो रिब्बियों की किताबों में तो मिलेगा, इलामी किताबों में कहीं भी सवाल ही नहीं पैदा हो सकता। तो इसलिए कहा आ जाओ उस बात की तरफ। तो क्यों कहा गया पता है, क्योंकि जब फिर इस पर होगा ना दलील का मुतालबा, तो दलील होगी कि इसमें हमारा तुम्हारा इत्तेफाक है, तुम्हारी किताबें भी तौहीद की तालीम देती हैं और हम क्या तालीम दे रहे हैं। मैं और मेरे पैरोकार यही कहते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई भी पुकारे जाने के लायक नहीं है, मैं और मेरे पैरोकारों का यही अकीदा है। आप देखें وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانٍ وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٍ اور ان کے پاس اس کا کوئی علم کس کا علم نہیں۔ سنو ذرا بات غور طلب، روس کے اندر رہنے والے آدمی کو پتا غوث پاک کون ہے؟ معذرت کے ساتھ توجہ سنیں میری بات، افریقی قبائل میں کسی کو پتا ہنومان کون ہے؟ एक मुल्हिद घराने में पैदा हुए बच्चे को यह पता है यीशु मसीह कौन है? और मैं अमूमन मिसाल दिया करता हूं, अहले मजाहिब को एक जगह इकट्ठा कर लो, वो जो अल्लाह के सिवा दूसरों को पुकारते हैं वो सारे सबको ले आओ, आ जाओ घोड़े गाय अलम सारी चीजें ले आओ, सब आगे इकट्ठे हो जाओ एक जगह। अब बुलाओ एक मुल्हिद को, किसको बुलाओ? एक ऐसे आदमी को बुलाओ जो खुदा को भी नहीं मानता, मैं लफ्ज़ खुदा जानबूझ के इस्तेमाल किया है, एक ऐसे आदमी को बुलाओ जो खुदा को नहीं मानता, सही नहीं मानता। अब सुनो मेरी बात तवज्जो सुनना, बुलाओ आ गया, इसे किस चीज़ की दावत देनी है? मसीह अल्लाह के बेटे हैं, मसीह खुदा के बेटे हैं। अरे यार सुनो यार मेरी बात तवज्जो, मुरीद कह रहा है क्या मसीह खुदा के बेटे हैं? ये मानो मसीह खुदा के बेटे हैं, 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 तो ये कौन है? खुदा। अरे यार समझे ही नहीं बात को, समझे हो या नहीं? खुदा कौन? इसी तरीके से जो मिलेगा गाजी के अलम के साए मिलेगा। हाँ अलम गाजी का, गाजी कौन है? गाजी अल्लाह का मानने वाला इमाम हुसैन। अल्लाह कौन? ये आखिरकार सारे के सारे, ये सारे के सारे जितने भी हैं, ये सारे अहले मजाहिब जितने भी हैं, उस मुल्हिद को पहले क्या समझाएंगे? पहले उसको किस चीज की मारफत कराएंगे? किसकी? खुदा की। किसकी कराएंगे? खुदा की कराएंगे ना। अल्लाह की कसम एक मुल्हिद को बताने में अगर सारे अहले मजाहिब का खुदा की जात पर इत्तेफाक हो सकता है तो उसी को पुकारने में क्यों नहीं हो सकता?
नहीं समझे वो बात को या नहीं? अगर तुम सबका इत्तेफाक, यार कितनी बदकिस्मती की बात है, अब यह मुल्क खुदा को मिलेगा, हाँ, और उसके बाद बेटे को मिलेगा, खुदा को मनवाया बेटे को मनवाया, बीवी को मनवाएंगे बेटे को मनवाएंगे, खुदा को मनवाएंगे फिर घोड़े को मनवाएंगे, खुदा को मनवाएंगे फिर आलम को मनवाएंगे, खुदा को मनवाएंगे अली या अली मुश्किल कुशा, तो खुदा को क्यों मनवाया? अली को ही मनवा लेते, खुदा को मानना ही क्या है मुश्किल कुशा अगर ये कर रहे हैं तो? ओ भाई मेरे भाई प्यारे, नहीं समझे बात। वमा लैसा लहुम बिही इल्म, उनके पास इल्म, इल्म बात तो ये इल्म, लारे लप्पे तो हर कोई दे रहा, रट्टे हर कोई दे रहा। अब तो आपको पता है जहलम वाली राधा ने भी ना कह दिया है, जहलम वाली राधा कह रही हैं मुनाजरा करवा लो उसको, अब्दुल्ला ना क्या क्या नाम है, साजिद मीर को ले आओ, डॉक्टर जाकिर नायक को ले आओ, हाफिज़ सईद को ले आओ, और फलाने मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को ले आओ, इमाम काबा को ले आओ, इतने पे रह गए, कह देते जिब्राइल को ले आओ तो हम क्या कर लेते, कुछ कर सकते थे? वो जहलम की राधा वो भी भड़के मार रही है, आप अंदाजा को भड़के तो सब नहीं मार ले सलाम भाई इल्म, भड़के अलग हैं, शेखियां अलग हैं, लेकिन इल्म वो तो एक अलग चीज़ है, वो तो एक अलग चीज़ है। वरना ये सोचने के सुने तरह इस बात को, आप किसके मानने वाले हैं? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो पिछले दिनों मुबाहला इसी उन्हीं पे तो बता रहे थे आप, उन्होंने मुबाहला किया था, और वो जब तुम बता रहे हो तो पंचतन तो वाकया मोबाइले का ही सुना रहे होते हो ना, जब सुना रहे होते हो तो मोबाइले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोबाइले से पहले मुनाज़रा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तो फुला को लाना फुला को नहीं लाना, आपने तो नहीं कहा, आपने कहा किसी को फुला को लाना मेरे, वो फुला को नहीं लाना, फुला आएगा तो मैं बात करूँगा वरना नहीं करूँगा, आपने किया? उसूल याद तय कर लो फिर किसी को भी ले आओ। बल्कि तो तरीका ही ये रहा, हमारे नबी तो हमारे नबी की ज़बान से अल्लाह ने चैलेंज ही ये दिलवाया, वही इन कुन तुम फिर रैब मा नज़लना अला अब्दिना फातू बि सूरत मिसले वदू शुहदा को मिन दूनिल्लाह इन कुन तुम साबिक। और मैं अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुछ भी नाजिल करता हूँ उनमें से अगर किसी बात में शक है तो उसकी मिसल एक सूरत ले आओ, उनको भी बुला लो जिनको तुम अल्लाह, उनको भी बुला लो जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो, सब को ले आओ, सब कर लो, सब बैठ जाओ, मसला नहीं है। मिसल सूरत, शर्त यह है, दलील तो पहले तय होगी ना, नहीं समझे? ये पहले तय होगी उसके बाद बात होगी। अब आप समझें मा लैसा लहुम बिहिम इल्म, इनके पास इल्म मतलब आप समझें कि असल में आपको तौहीद की दलील नहीं देनी होती, शिर्क की दलील लेनी होती है, और ये नहीं वक्त वलहल वसीला और उसकी तरह वसीला तलाश करो। हाँ, किससे कहा पहले, किससे कहा है? तुमसे पहले कुरान ये कुरान किस पर उतरा है? या अय्युल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा वत्तक़ुल्लहल वसीला, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो उसकी तरह वसीला तलाश करो। मौलवी साहब से हमने कहा मौलवी साहब सारी आयत का तर्जुमा कर लिया वसीले का नहीं करोगे? सारी आयत का तर्जुमा कर गए ना मौलवी साहब, वसीले का किया नहीं किया तो कर लो, नहीं कर रहे तो भी माफ़, कर लोगे तो ठीक है, कर लोगे तो मायने क्या बनेंगे? ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो उसकी तरफ नज़दीकी तलाश करो। कितनी आवाज़ हो गई बात, कितनी बात हो गई बात, लेकिन नहीं कर रहे कोई मसला नहीं। आयत का मुखातिब कौन है पहले? या अय्युहल्लज़ीना आमनु, पहले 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 कौन है? वाना अव्वलुल मुस्लिमीन, सबसे पहले ईमान लाने वाले तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वब्तगुल अहल वसीला, तो उन्होंने वसीला तलाश किया। हाँ कौन सा? नहीं उन्हें ज़रूरत नहीं थी। हाँ अल्लाह कह रहा है वब्तगुल अहल वसीला, चलो करो, तुम करो, ज़रूरत नहीं थी। कौन सा वसीला? जो इस आयत में है ना वो तो अल्लाह ने सबको कहा है वब्तगुल अहल वसीला, तुम करो, तुमको ज़रूरत नहीं थी। जो इस आयत में है वो तो सबको कहा है अल्लाह ने, उससे कोई मुस्तस्ना नहीं। और उससे मुस्तस्ना कौन होगा? जिसके लिए खुद अल्लाह बयान करेगा या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करेगा? हमें तो जो मिला वो सिर्फ इतना मिला कि सही मुस्लिम किताबुल अज़ान के अंदर हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब मौज़िन अज़ान कहे उसके कलमा उसके अज़ान के कलिमात का जवाब दो फिर मेरे लिए वसीला मांगो। हमें तो बस इतना मिला, मेरे लिए हमें इसके अलावा कुछ और मिला? हमें इसके अलावा कुछ और नहीं मिला। ठीक है,
लेकिन अगर ये वही वाला है तो ये तो सबने मांगना है, और जब सबने मांगना है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले मांगा होगा। अल्लाह ने कुरान में कह दिया उन्हें एक जगह, वत्तबे मिल्लत इब्राहिम हनीफा, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की पैरवी कर, तो पुकारते तो सबसे पहले इब्राहिम को वसीला बना लेते ना। अल्लाह ने तो कहा भी है इब्राहिम की मिल्लत की पैरवी कर, तो अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को वसीला बना लेते तो पहले किसको बना लेते? इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बना लेते ना। बनाया बनाया तो बता दो, क्योंकि अल्लाह ने तो कह दिया वयाबुदूना मिन दूनिल्लाह मा लम युनज़िल बिही सुल्तान, अल्लाह को ये अल्लाह को छोड़कर ऐसे वो पुकारते हैं कि जिनके लिए कोई दलील उतरी। अब जो दलील होगी वो अल्लाह और उसके रसूल की ज़माने का, इनको पुकारना है दिया गया दलील। तौहीद की दलील नहीं चाहिए, शिर्क की दलील चाहिए, और शिर्क की दलील ये नहीं चाहिए अल्लाह ने कहा पुकारो, नहीं उसका नाम चाहिए। वरना रूस वाले को नहीं पता, वो रूस वाले मतलब रूस में एक आदमी रहता है उसका यही अकीदा है, हम गुनाहगार हैं। रूस वाला भी कह रहा है अपनी अली ज़बान में, हम गुनाहगार हैं, अल्लाह हमारी नहीं सुनता है ना, उसको भी तो वसीले की ज़रूरत होगी ना। लेकिन गौस पाक को नहीं आता। अब क्या उसकी मुरादें पूरी हो रही हैं? हाँ, कौन कर रहा है और कैसे हो रही है? अफ्रीका वाले को नहीं पता, अमरीका वाले को जो वहाँ पैदा हुआ है। सूफ़ी तो हर जगह पहुँचे हैं ना, सूफ़ी तो वहाँ भी पहुँच गए, तुर्की सब पहुँच सब जगह पहुँचा रहा है सूफ़ी, खैर से वो हर जगह पहुँचा रहा है। तो ये अकीदे भी साथ जा रहे हैं, तो जब अकीदे साथ जा रहे हैं तो लाजमी सी बात है कि वो वहाँ भी हैं, मगर उनके अपने मतलब हर इलाके की अपनी दरगाहें हैं। अफगानिस्तान की भी अपनी है, कश्मीर की भी अपनी है, और इंडिया की तो आपको पता ही, इंडिया की तो एक अजमेर का कोई आज तक मुकाबला ही नहीं है, नहीं है ना, सबकी अपनी है। और वो दूसरों को नहीं जानते। अभी मिसाल है मेहर शाह बुखारी को कौन जान रहा है, हमारे अलावा तो कराची वाले नहीं जानते, अल्लाह माफ़ करे। और सुनो जरा बात को, यहाँ होगा क्या, यहाँ इबलीस जो ना फ़ौरन आएगा कान में बोलना शुरू हो जाएगा, ये देखो ये अल्लाह के, हम अल्लाह के बलियों की बात नहीं कर रहे, हम इस अकीदे की बात कर रहे हैं, हम अल्लाह के बलियों की बात नहीं कर रहे। अल्लाह के बलियों का मकाम तो बहुत बुलंद है, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम याज़नून, खबरदार जो अल्लाह के वली हैं उन पर ना कोई खौफ होगा, ना आखिरत के अजाबों को खौफ होगा, ना सिफारिशें ना मिलने का कोई गम होगा, वो तो दुनिया से जन्नती गए अल्हम्दुलिल्लाह। हम बात कर रहे हैं इस अकीदे की कि जिनको अल्लाह के सिवा पुकारा जाए, वो चाहे कोई नबी हो, कोई फरिश्ता हो, कोई दरख्त हो, कोई जानवर हो, कोई अल्लाह का वली हो, कोई साहबी हो, कोई भी हो, ये अकीदा बेदलील है, इसके लिए दलील की ज़रूरत। और आखिर में अल्लाह ने कहा वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर, वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर, ज़ालिमों का कोई मददगार नहीं, ज़ालिमों का कोई मददगार, इसका क्या मतलब है आप समझें। अभी आगे एक आयत आ रही है, बहुत प्यारी आयत है, बहुत प्यारी, यकीन करें कि मैं उस आयत को पढ़ने से पहले भी अल्लाह से तौफीक मांग रहा हूँ कि अल्लाह इस आयत को समझाने का हक अदा कर, हक अदा हो जाए। बड़ी प्यारी आयत है, अल्लाह ने शिर्क को ऐसे नुक्ते से बयान करा है कि जिसके बाद आदमी बस जाहिल नहीं होना चाहिए, बाकी शिर्क पे तो लानत भेज देगा, यकीन करें। वमाल जालिमीन मिन नसीर का मतलब क्या है, वह आयत तो आएगी इंशाल्लाह, हम पढ़ेंगे। वमाल जालिमीन मिन नसीर, आप देखें जब माँ के पेट में बच्चा होता है तो उस बच्चे का मददगार कौन होता है, ये आप कह रहे हैं, वो बच्चा नहीं कहता, वो बच्चा ऐसा नहीं कहता, वो बच्चा ऐसा जानता ही नहीं है कहेगा कैसे, ये आप मैं कह रहे हैं। माँ के पेट में जो बच्चा है वो अल्लाह को अभी तक जानता नहीं है, वो अपने साथ वो मार्फत लाया है, अलस्तु बिरब्बिकुम, भला वो ये मार्फत अपने साथ लाया है, अलस्तु बिरब्बिकुम, मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। आलम अरवा ने सब, आलम अरवा में सब ने कहा था ना अल्लाह के हुजूर, कुरान हमें बताता है, सब कह के आए थे अल्लाह क्यों नहीं, ये मार्फत तो वो अपने साथ लाया है। आप देखें ना कि तौहीद कबूल करना बड़ा आसान है, इलाहाद कबूल करना बड़ा मुश्किल है, आदमी को बड़ा ही जंगली बनना पड़ता है तब मुलहिद बनता है। फितरत के बहुत ज़्यादा करीब तौहीद है और फितरत के बिल्कुल मुखालिफ इलाहाद है। सुनो जरा तवज्जो से, वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर, एक बच्चा वो नहीं जानता, वो जब बड़ा हो जाता है ना
यानी कि वज़ा अमल हो जाता है और थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, पता है वो अपना रब किसको मानता है? अपनी माँ को। किसको मानता है? फिर थोड़ा सा बड़ा होता है, बाप के बारे में भी अंदाज़ा है, बाप की सख्ती, नरमी, प्यार, डांट, मार, ये भी पता है, ये मेरा बाप। और अब उसके लिए ये दो रब होते हैं, फिर भाई, फिर बहनें, फिर मामू, ताया, चाची, फुप्पा, खाला, ये। जब तक उसको ये ना पता लग जाए खुद इसकी ज़ात और इन सब समेत का खालिक और मालिक अल्लाह है, जब तक उसे पता ना लगे। या कोई उसे ये समझा दे कि वो यसू मसीह है, वो उज़ैर है, वो शहबाज कलंदर है, वो राम है, वो हनुमान है, कोई भी, जब तक उसको समझाया ना जाए उस वक्त तक वो जानता ही नहीं। उस वक्त तो अपने वालदेन के अलावा किसी को नहीं जानता वो, हत्ता के उस छोटे बच्चे के आगे अगर लाके आपने गाय को खड़ा कर दिया ना, वो घबरा के भाग जाएगा, घोड़े को खड़ा कर दिया भाग जाएगा वो बच्चा, लेकिन अपने वालदेन के करीब भाग जाके लिपटेगा किससे? क्योंकि उस वो ये समझाया कि फितरी बात है ना, जो मुश्किल कुशाई करने वाला है वही बचपन से फितरी तौर पे वो उनको रब मानता है। दुनिया में ऐसे खदोखाल के लोग हैं जिन्हें देख के डर लगता है। चंगेज खान का जो हुलिया कुतबात में मिलता है, रीछ की खाल पहना हुआ एक लहीम शहीम किस्म का आदमी, उसको बजाहिर कुतबात में देख के डर लगता है उसकी शख्सियत से। एक डर से मुराद ये कि नहीं, एक करीह किस्म की शख्सियत, मकरूह किस्म की शख्सियत का जिस तरह एक आदमी होता है, तो उसको देख के कराहत आती है, एक उस खौफ आता है, क्या चीज़ है। आप समझ रहे हैं मेरी बात? और उसके लिए अगर उस बच्चे को ये समझाया जाए तेरा रब है, मानेगा? नहीं। दूसरे लम्हे माँ को दिखा दो और कहोगे ये तेरा रब है, मानेगा? गौर तलब बात है। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर, जिसको इसने रब माना था ना फितरी तौर पे, इसके सामने मर गया। और बकौल हमारे लीजेंड के इंतकाल, हमारे लीजेंड बकौल उनके इंतकाल, तो मर गए, माँ भी मर गया, बाप भी मर गए, सब उसके सारे मददगार एक एक करके जा रहे हैं, ना दोस्त रहे, ना अहबाब, ना और कोई। इसको अभी तक एक बात समझ में नहीं आ रही है कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साहबी ने पूछा था ना, साहबा इकराम रिज़वानल्लाह अलैहिम अजमईन, अल्लाह की कसम ये अल्लाह की ज़मीन पर रहने वालों के लिए बहुत बड़ी नेमत है और कयामत तक रहेंगे। साहबा इकराम बड़ी नेमत है। साहबा इकराम रिज़वानल्लाह अलैहिम अजमईन में से एक शख्स ने सवाल किया अल्लाह के रसूल, जूते का तस्मा मांगना हो तो किससे मांगू? ए तेरी तबीयत खराब हो जाती है, डॉक्टर के पास नहीं जाता है? बस फर्क है सवाल करने और तंज करने का। एक है तालिब इल्म और एक फुटबॉल है। एक तालिब इल्म है और एक क्या है, शैतान लात मार के कहीं भी ले आ सकता है। आज इसके आगे झुकाएगा, कल उसके आगे झुकाएगा, परसों। या साहेब सिजने अरबाब मुतफर्रिकून खैरून मिन अल्लाहिल वाहिदिल कहार, कितनी प्यारी बात है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दलील नहीं दी, अपने जेल के साथियों से एक सवाल पूछा। मुनाज़रे का एक तरीका ये भी है, दलील थोड़ी दी जाती, ऐसे एक सवाल ही ऐसा कर लो सामने वाला जवाब दे तो खुद ही बात क्लियर हो जाए। अरबाब मुतफर्रिकून खैरून मिन अल्लाहिल वाहिदिल कहार, ए मेरे जेल के साथियों बताओ, ये इतने सारे फला से औलाद मांगना, फला से रिस्क मांगना, फला मुश्किल कुशाई करेगा, फला शिफा देगा, फला ये करेगा, ये इतने सारे बेहतर हैं, ये एक अकेला इन सारे कमालात का खालिक, एक अकेला अल्लाह। जवाब क्या होगा? हाँ, बात खत्म। जवाब होगा नहीं तो बात शुरू। जवाब अगर होगा हाँ तो बात खत्म, दोनों भाई भाई, और अगर कहे नहीं तो बात शुरू।
नहीं समझे वो बात या नहीं? बड़ा ज़बरदस्त बात है, सुने। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर, सब ख़त्म हो गए, मर गए। इसको इतनी सी बात समझ में नहीं आई। साहबी ने सवाल किया, अल्लाह के रसूल जूते का तस्मा मांगना हो किससे मांगूं? फरमाया वो भी अल्लाह से मांगो। ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा क्या है? अल्लाह तो खुद कुरान में कहता है ताबन इसमें ताउन बर तकवा वाला ताउन इसमें वाल तुम्हारा नहीं करो, भलाई के कामों में एक दूसरे के साथ ताउन करो, बुराई और गुनाह के कामों में नहीं करो। दुनियावी ताउन गैर अल्लाह से मदद मांगने की बहस में थोड़ी आता, वो तो माँ फोकल असबाब तरीके से मदद मांगना, वो गैर अल्लाह से मदद मांगने की बहस में आता। लेकिन अल्लाह के रसूल तो कह रहे जूते का तस्मा मांगना हो तो वो भी क्यों? मसला असल में ये है कि जब अम्मा से, बहन से, बेटी से, भाई से, जिससे भी कहा यार जूते का तस्मा ला के दे, हंस रहा मैं गैर अल्लाह को पुकारा, मर गई, रस्ते में रूह कब्ज, इंतकाल, मिल गया जूते का तस्मा, शाम को उठ के आ जाएगा नेपाल से, फिर जूते का तस्मा मिल जाएगा। ऐसा नहीं, अल्लाह चाहेगा तो होगा। ये जाएगी उठा के लाएगी देगी, ये जाएगा उठा के लाएगा देगा, ये किसके हुक्म से होगा? वरना एक सेकंड में रूह कब्ज हो जाएगी, ना इसे पता लगेगा ना इसे, वो दे नहीं पाएगी, ये इंतज़ार करता रह जाएगा, उठ के जाके देखेगा अम्मा, बहन, बेटी, भाई जिसको जूते के तस्मे का बोला मरा पड़ा है। कादर मुतलक की कुदरत साबित हुई, कादर मुतलक की कुदरत साबित हुई, साबित हुई ये बात। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर, यहाँ जुल्म के हकीकी मायने आ जाते हैं बाहर। जुल्म अरबी ज़बान में किसको कहते हैं? अंधेरे को। अरबी ज़बान में जुल्म किसको कहते हैं? हमारे दीन में कहते हैं शिर्क को, अरबी ज़बान के अंदर कहते हैं अंधेरे को। देखो ना कुरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया अल्लाहु वलीयुल लज़ीना आमनू युख्रिजूहुम मिन अज़्ज़ुलुमात इलन नूर, जुल्म की जमा ज़ुलुमात, अल्लाह ईमान वालों का दोस्त है जो उन्हें अंधेरों में से निकाल कर रोशनी की तरफ ले जाता है। जुल्म के लफ्जी मायने होते हैं अंधेरे के। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर, जिन्हें मारफत नहीं है ना, जिन्हें अकीदे का पता नहीं है, उन्हें यही नहीं पता, उनका कोई मददगार है ही नहीं, ना बहन थी, ना बेटी, ना डॉक्टर साहब। हाँ तबीयत खराब है, डॉक्टर पास क्यों जाता है? जा जाएगा ना बातों का क्या लेने के लिए दवा, पता लगा क्लिनिक पर लिखा है, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है डॉक्टर साहब इंतकाल कर गए, उनकी नमाज जनाजा फला फला मस्जिद में बाद नमाज ईशा अदा की जाएगी। दवा ले लो, मौत तो वैसे ही नेक लोगों को एक हानि के लिए आती है, फिर दोबारा जिंदा हो जाते हैं वो कब्र में, दुनिया भी जिंदगी की तरह। दवा ले लो, उड़ गए होंगे, नहीं अभी नहीं उठे, अच्छा नमाज जनाजा पढ़ लो, पढ़ ली, अब उड़ गए, देखो अब ले लो, नहीं अभी भी नहीं, अभी पहले दफनाना पड़ेगा, ठीक है दफना दो, गए दफना दिया उनको, अब ले लो, नहीं अभी तो जाना पड़ेगा, अच्छा चले गए, अब क्या होगा, अब ले लो, अब चले आओ, नहीं वो अब तो दुआ होगी 40 कदम वाली, अच्छा हो गया, फिर अब ले लो, नहीं अब वो 30-40 होगा, ठीक है 30-40 बाद जाके ले लो, नहीं अभी तो बरसी होगी, अब जाके ले लो। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन नसीर, समझे ही नहीं, अल्लाह के सिवा कोई मददगार हो ही नहीं सकता, तुम समझे ही नहीं हो मदद का मतलब है क्या। अल्लाह के सिवा कोई मददगार, मेरी आपकी मदद होगी भी ना, आपसी ताबुन वाली भी अगर मदद होगी तो अल्लाह के हुक्म से होगी, वरना हो सकती? अल्लाह रब्बुल इज्जत समझने और अमल करने की तौफीक दे। वमा अलैना इल्लल बलाग।